दुई जने नीचे एक ट्यूब निकाल रखा निकाल वालबाड़ी अंदर चले गया हवा है देखिए कील लागी दीवार पर यही जो पंचर है देख लीजिए ला हवा डाली तो मालिक हमारे यही चढ़ा थी ना कहीं कुछ दूर कील लागी बताओ एक निकाल ही आए चक्का है तो अपन बड़ी लगी कौन सा है हट लो पहले को सुखाओ तो पानी पोछो का एक दाब के फिर से चेक और चेक कर लेते हो कहते दुई कील लागी हैं हम कौन जरूरत कर रहे खाई ले जब पानी बल्ला